अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल ऑलराउंडर जीजी फैमिली चैनल। तो आज हम लोग आपको अपने ऑस्ट्रेलियन पैरट के बारे में बताएंगे जो हमने अपने घर में रखे हुए हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड।
चिड़िया का बच्चा नजर आ रहा है, ये हमने खुद पाला है। इस वाले के अंदर भी डालें। बहुत साफ सुथरा कर दिए हैं हमने। इनकी कुर्सियाँ भी साफ की हैं, इनके खाने के बर्तन भी साफ किए हैं और पानी पीने के बर्तन भी साफ किए हैं। आप इसको बहुत रोजाना साफ किया करें ताकि आपके परिंदे बीमार ना हो। आजकल गर्मियाँ तो हमने इनके लिए पंखा लगाया हुआ है। साथ आप लोग इनको प्रेशर दे दिया करें पानी का। हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। ये जो चिड़िया हम आपको इस बारे में बताते हैं। हम स्कूल जा रहे थे तो हमें ना गली में एक चिड़िया का बच्चा मिला था, बहुत छोटा सा था। तो हमें क्या पता था कि वो पता नहीं चिड़िया है या कोई शार्क है। तो हम उसको अपने घर ले गए और फिर उसको पालने लगे। तो अब हम इसको इस तरह हम सिरलैक इसके लिए बनाते हैं और फिर इसको सिरिंज के अंदर भर के और फिर हम इसको खिलाते हैं। हम उसको अब थोड़ा सा बड़ा भी हो गया है और पहले जब हमने इसको देखा था तो बहुत छोटा सा था। तो अब वो बड़ा हो गया, उसके पर भी निकल आए हैं। वो अब 2 वीक्स का हो गया। ये है जी वो चिड़िया का बच्चा। हम इसको ऐसे खिलाते हैं। ये बहुत आराम से खा लेता है। ये 2 वीक्स का हो चुका है। हमने इसकी फीडिंग करा ली है। ये है जी, हम इसको ये वाला सिरलैक खिलाते हैं। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।